Narayan, welcome back to the channel Madhav Microbiology. Once again, I am back, myself Harshita Gaherwal. So today is the fifth day of short note series. So the topic which I am introducing to you, that is really very important, even it's a very common to know, that is the antiseptic and disinfectant. By its name you may understand, and mainly it's not a very new chapter or new concept to understand, just because I am starting the series which is related to the antimicrobial agents. So in that concept, this topic also comes. So that's why I interrupt this also. So what are the antiseptics? We all know antiseptics are used to kill the microorganism and to prevent ourselves from the growth of the diseases caused by them. Now, what are disinfectants? Disinfectants क्या हैं? वो ऐसे compounds या ऐसे हम कुछ liquids का use करें जिसके वजह से हम microbial growth को inhibit कर सकें, microbial growth को हम रोक सकें और कोई भी तरीके की microbial growth को prevent कर सकें. बस एक यही कारण है हम disinfectant को use करने का. तो disinfectant हम बहुत तरीके के use करते हैं, चाहे बहुत सारे market में available हैं, जिसको disinfectant को commercialized इतना अच्छे से किया गया है कि जिसके वजह से आज हर कोई जनरली एक नॉर्मल डेली लाइफ में भी सब लोग डिसइंफेक्टेंट यूज करते ही हैं, जैसे कि लाइजोल हुआ या फिर आपका डिटॉल हुआ, सेवलॉन हुआ. देयर वाज वेरियस ऑफ द डिसइंफेक्टेंट वाज अवेलेबल इन द मार्केट टू हैव एंड मेक योरसेल्फ एंड योर सराउंडिंग्स टू बी क्लीन. सो आई थॉट कि दिस टॉपिक ऑल्सो कम्स इन टू दैट एंटी माइक्रोबियल एजेंट, सो वाई शुड आई कॉन्ट टेक दिस वन ऑल्सो. दैट्स वाई आई पिक्ड अप दिस टॉपिक टुडे टू इंट्रोड्यूस इट. सो नाउ बैक टू द पॉइंट, एंटीसेप्टिक्स and disinfectants are the chemical components which are used to antimicrobial agents, which are used as antimicrobial agents. मतलब जिसमें antimicrobial agents में ही आते हैं, as I said. Now, antiseptics are applied to injured tissues, cuts and skin and infected skin surfaces. मतलब एंटीसेप्टिक्स को हम वहाँ पे यूज़ करते हैं जहाँ पे हमारी बॉडी में किस तरीके की प्रॉब्लम हो, इंजर्ड हो चुका हो या बर्न हो या फिर कटर हो या फिर स्क्रैचेस हो या फिर किसी भी तरीके का कोई भी इन्फेक्टेड प्लेस हो हमारी बॉडी में, हम वहाँ पे एंटीसेप्टिक्स को ही अप्लाई करते हैं, नॉट अ डिसइंफेक्टेंट. फर्स्ट ऑफ ऑल, डिसइंफेक्टेंट इज फॉर द ऑब्जेक्ट्स एंड एंटीसेप्टिक्स फॉर ह्यूमन, मस्ट रिमेम्बर. नाउ व्हाट आर द antiseptics we were used as Dettol and tincture. Dettol के अंदर क्या है? Dettol को बनाया गया है दो compound से, जिसमें एक compound तो chemically बहुत ज़्यादा अलग ही, उसका आप खोलते हो तो आपको एक pungent सी smell लगती होगी. Just to balance that, another compound also used. So Dettol is a mixture of chlorothiazide and terpenoid. These both are the compounds which were used to make the Dettol. That's why it's darkish in color. If you see, the Dettol has some flavor, some aromatic flavor, but that aromatic flavor that comes from, that is terpenol. Terpenol is also used in the wounds. When there are healing wounds problems we need to consider, then we use the terpenol itself only. Now, mixture of chlorothiazide and terpenol, when they combine together, then Dettol will prepare. As we apply Dettol various of the places, also on the objects, also on the humans. So, हम ज़्यादातर देखते हैं कि जब कोई भी newborn baby होता है, तो we all used to clean the object, also want to wipes the Dettol's wipes and also clean every clothes of that person, everything around him or her. We always clean with the Dettol or any kind of a disinfectant we can prevent to have any microbial growth. So this kind of the practices were needed to do, because just to minimize the growth of the microbial and also the growth of the infectious diseases, because this kind of the diseases were multiplied very harshly and it becomes to be a more rather than, because sometimes what happened that if we not apply such kind of the antiseptics or disinfectants, there were so many of microorganisms present on any kind of object, any kind of the surrounding we are in, then definitely it should get the multiply. So just to minimize, it's very important to practice the Dettol in the daily life schedule. So this was the Dettol and it's the antiseptics. Now coming to the iodine tincture and iodoform, it is also a very good antiseptic. ये बहुत अच्छा एंटीसेप्टिक है, क्योंकि आयोडोफॉर्म का अगर आप स्ट्रक्चर देखेंगे ना, तो वो होता है सी एच सॉरी
ये होता है CHI3, दैट इज ट्राईमेथेन. ऑल्सो वी कैन से इसका जो स्ट्रक्चर है वो ट्राईमेथेन में भी आता है एंड इसको हम CH3I बोलते हैं. जो CH3I होता है ये इसको सबसे पहले जिन्होंने डिस्कवर किया था, उन्होंने डिस्कवर किया था सर जॉर्ज साइमुलस सर्म्यूलस ने. उन्होंने इसको डिस्कवर किया था ताकि बहुत सारे वेरियंट्स ऑफ प्रोडक्ट कैन बी कंप्लीटेड. ज़्यादातर इस तरीके के जो कंपाउंड्स यूज़ किए जाते हैं वो स्किन में यूज़ किए जाते हैं, बाउंस में यूज़ किए जाते हैं, स्क्रैचेस में, कट्स में, इन सब में आइडोफॉर्म का यूज़ होता है. साथ ही साथ जब हम बात करते हैं कि जो क्लोरोक्साइनोनॉल है ये किसका है, जैसे कि मैंने आपको अपने प्रीवियस स्लाइड में बताया था, वीडियो में बताया था दैट एंटीबायोटिक्स आर ऑफ टू टाइप्स, दैट इज बैक्टीरियासाइडल एंड द बैक्टीरियोस्टैटिक. सो इन वंस वी हैव थिंक वी हैव लर्न अबाउट द बैक्टीरियासाइडल. सो इन बैक्टीरियासाइडल वी ऑल्सो नो दैट इट इनहिबिट द ग्रोथ ऑफ द माइक्रो ऑर्गेनिज्म. सो सिमिलर टू दैट जो क्लोरोक्साइनोनॉल होता है वो होता है बैक्टीरियासाइडल, बैक्टीरिया साइडल, जिसका कॉन्सेंट्रेशन लो होता है, लो कॉन्सेंट्रेशन में ये होता है. साथ ही साथ में जब हम देखते हैं कि जो आपका क्लोरोक्साइनोनॉल है ये एक तरीके से सब्स्टिट्यूटेड है किसका, फिनॉल का. ये सब्स्टिट्यूट है फिनॉल का एंड इसका कॉन्सेंट्रेशन जो है लो होता है और वो भी किसका है, बैक्टीरिया साइडल का. साथ ही साथ में जब हम बात करते हैं कि साथ ही साथ में जब हम बात करते हैं तो इसमें हमने ना एक दूसरे उसका नाम लिया था सब्सटेंस का, दैट इज टारपिनॉल. सो टारपिनॉल क्यों क्यों यूज करते हैं, क्योंकि उसके अंदर टारपिनॉल के अंदर क्या है, एरोमेटिक कंपाउंड्स हैं. एंड वो क्यों आते हैं, कंपाउंड्स कह लीजिए या कॉन्स्टिट्यूट कुछ भी आप कह सकते हैं, बट सिमिलरली दैट इज अ सब्सटेंस ऑल्सो अ सब्सटेंस. सो इसमें जो मेन रीजन होता है वो होता है एंटी कैंसर हुआ, एंटी अल्सर हुआ, या फिर इसमें आपका बहुत सारे इसके अपने अलग न्यूट्रिशियस होते हैं, अलग अपना एक एंटी इसका ऑक्सीडेंट हुआ, एंटी ऑक्सीडेंट हुआ, ये सब चीज़ें इसमें आती हैं. जिसके किसके अंदर है ये सब चीज़ें हैं इसके टारपिनॉल के अंदर. इट्स ऑल कंसिस्ट ऑफ टारपिनॉल, ये सब टारपिनॉल से आते हैं. सो बेसिकली टारपिनॉल को इसी वजह से इसको यूज किया जाता है. नाउ अब आता है कि इसमें जो आयोडीन और टिंचर आइडोफॉर्म है इसमें क्या क्या होता है. जैसे मैंने बताया आपको आयोडीन टिंचर का जो होता है इसमें बाउंस हैं, स्क्रैचेस हैं, इन सबको कंसिडर किया जाता है, इसलिए इसमें आयोडीन टिंचर का इस्तेमाल हम करते हैं. साथ ही साथ में अगर हम देखें तो एक और होता है वो है बोरिक एसिड. बोरिक एसिड, बोरिक एसिड को यूज किया जाता है, ये पर्पसली बनता है कट स्क्रैचेस के लिए, क्योंकि बोरिक एसिड इतना ज्यादा इरिटेशन क्रिएट करता है अगर वो आई कांटेक्ट में चला जाए तो बहुत ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन में आता है, इसीलिए ये ट्यूबुलेटेड फॉर्म में आता है, ट्यूब्स में आता है. एंड साथ ही साथ में जब इसमें ये काम आता है कि बोरिक एसिड का और क्या काम है, तो बोरिक एसिड का काम यही है कि जितने भी तरीके के इन्फेक्शियस हो, स्किन्स हो, या फिर स्क्रैचेस हो, कट्स हो, वाउंड्स हो, वाउंड सेल्स करने के लिए, इन सब में बोरिक एसिड का ही काम होता है. अब आता है इसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट है वो ये है कि जैसे कि सारे एंटी माइक्रोबियल एजेंट्स का काम हुआ, एंटी माइक्रोबियल का पूरा हमने देख लिया कि कैसे क्या क्या होता है, तो इन सबका मेन चीज़ क्या है, इज देयर एनी काइंड ऑफ अ लिंक बिटवीन, कि जैसे एक नॉर्मल चीज़ हम मार्केट से खरीदते हैं, सपोज वी बाय अ कारपेट, तो डेफिनेटली वी ऑल्सो नीड टू डिसइंफेक्टेंट आफ्टर सम टाइम यूज. जब भी हम उसको यूज करें उसके बाद हमें उसको क्लीन करना ही है. सो व्हाट वर द रीजन इज अबाउट, क्योंकि क्या होता है हर एक चीज़ में कुछ ना कुछ प्रेजेंट होता है, इन दैट ऑल्सो ऑर्गेनोमेटेलिक प्रेजेंट, ऑर्गेनोमेटेलिक उसमें प्रेजेंट है, ऑर्गेनोमेटेलिक प्रेजेंट है एंड साथ ही साथ में ऑर्गेनोमेटेलिक हमारी बॉडी में काम भी करती है, नेचुरली काम करती है. वो हमारी बॉडी में प्रोटीन टू प्रोटीन का इंटरेक्शन को इम्पल्स करती है और पूरी तरीके से बॉडी के सिस्टम को कंट्रोल में रखती है. जैसे कि एक बहुत ही जनरल सी चीज़ मैं बात करूँ, जैसे हम सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं क्लोरीन, हमने सुना है दैट क्लोरीन वी यूज़ वेरी एफिशिएंटली इन अ डेली वेज, इन अ डेली पर्पजेज, वट एवर देयर नीड काइंड ऑफ अ क्लीन ऑफ द सीवेज एंड डिसइनफेक्टेड वाटर टू मेक इट द करेक्ट वन, तो इन सब चीज़ों में क्लोरीन का इस्तेमाल होता है. फिर आता है आपका सल्फर डाइऑक्साइड.
सल्फर डाइऑक्साइड हम फूड प्रिजर्वेटिव में यूज करते हैं जस्ट टू कंट्रोल द ग्रोथ ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म. हर चीज़ आपके एक छोटे से ऑर्गेनिज्म से कनेक्ट होती है एंड उसी छोटे से ऑर्गेनिज्म्स की वजह से ही मल्टीपल ऑफ कंपाउंड्स वर डिस्कवर्ड, मल्टीपल ऑफ डिसीजेस डिस्कवर्ड थ्रू दैट ओनली अ मिनट क्रिएचर ऑफ द लिविंग वर्ल्ड. तो उसी तरीके से ओनली ऑल दो थ्रू दिस ऑल द वीडियोज ऑफ द कॉन्सेप्ट फ्रॉम शॉर्ट नॉट सीरीज फर्स्ट टू टिल शॉर्ट नॉट सीरीज फाइव इज ओनली दैट कि एंटी माइक्रोबियल एजेंट का काम बहुत होता है एंड उसका क्योंकि उसका जो इम्पैक्ट है वो बहुत ज़्यादा बड़ा होता है. इसी वजह से एंटी माइक्रोबियल एजेंट्स को की चीज़ों को प्रैक्टिस में रहना चाहिए, करना चाहिए. इट्स वेरी इंपॉर्टेंट एज अ जनरल अवेयरनेस ऑल्सो एंड ऑल्सो थ्रू द एग्जाम पर्पजेस. क्योंकि जब आप हाई लेवल के एग्जाम्स देते हैं तो उसमें मॉलिकुलर बायोलॉजी आता है, दैट्स वेरी ट्रू. मॉलिकुलर बायोलॉजी आता है, इवेल्युएशन आता है, एनिमल फिजियोलॉजी आती है, प्लांट्स फिजियोलॉजी आती है एंड साथ ही साथ में जब आप बात करते ना इस तरीके के एंटी माइक्रोबियल की, तो अगर आप देखेंगे सेट एग्जाम को का पैटर्न देखेंगे या फिर आप इसका एग्जाम का पैटर्न देखेंगे, गेट में इतना सब चीज़ों को नहीं प्रायोरिटी दी जाती है. उसमें सबसे ज़्यादा आपको सम्स मिलेंगे करने को. लेकिन जब आप बात करते हैं सेट एग्जाम का बात करते हैं या डीबीटी की बात करते हैं या फिर आप सीएसआई नेट एग्जाम की बात करते हैं, तो उसमें ज़्यादातर इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं. एंड अगर आप मल्टीपल ऑफ कॉम्पिटिशन कॉम एग्जाम्स को ना देखें, आप सिर्फ 11th 12th या ग्रेजुएशन तक के देखें, तो उसमें ये काफ़ी ब्रॉडली पढ़ाया गया है. उसमें सबसे ज़्यादा क्योंकि इन्हीं टॉपिक से जुड़ता है इंडस्ट्रियल माइक्रोबायोलॉजी. पिक द पॉइंट ऑफ माइंड, दैट इज जो मैंने एंटीसेप्टिक डिसइंफेक्टेंट आज आपको पूरी कहानी बताई है. इसमें क्या होता है कि सब चीज़ें कहाँ से हैं तो केमिकली सिंथेसाइज ना. अब ये केमिकली सिंथेसाइज अपने आप तो नहीं हुई जब तक ये कमर्शलाइज्ड नहीं हुई, और ये कमर्शलाइज्ड कहाँ से हुई, कंपनी से हुई. तो जब ये कमर्शलाइज्ड हुई हैं इंडस्ट्री से, तो वी ऑल्सो नीड टू अंडरस्टैंड अबाउट द पर्पसेज ऑफ द इंडस्ट्रियल माइक्रोबायोलॉजी. सो आई एम गिविंग अ हिंट इन बिटवीन, दैट इज इन माई नेक्स्ट वीडियो आई एम गोइंग टू इंट्रोड्यूसिंग आई इंडस्ट्री माइक्रोबायोलॉजी, जिसमें हम मैं हर एक केमिकल की कहानी या फिर आपको एक पूरा प्रोसीजर बताऊंगी. जैसे कैसे सल्फर बनता है, कैसे उसको हम मैं उसका कैसे मैकेनिज्म डन होता है, कैसे उसको स्टिमुलेट करते हैं, ये सारी चीज़ें मैं बताऊंगी उसमें. उससे पहले मैं अपनी शॉर्ट नोट सीरीज में दो चीज़ों को ऑल्सो ऐड करने वाली हूँ, जिसमें जैसे कि अभी मैंने आज ये दिखाया है. अब इंडस्ट्रियल माइक्रोबायोलॉजी आएगी, उसके बाद में कुछ हैजार्डस इफेक्ट मैं दिखाऊंगी, सो यू कैन अंडरस्टैंड द टॉपिक ऑल्सो. सो आई होप यू लाइक माई वीडियो. सो प्लीज़ लाइक माई वीडियो इफ़ यू लाइक, एंड प्लीज़ शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल मोर एंड मोर, बिकॉज ऑल योर सपोर्ट्स गिव मी मोर फैक्टर्स टू वर्क एज आई अर्लियर सेड ऑल्सो. So I hope you like my video. So please like the video and please subscribe the channel if you not yet subscribed. So meet you in the next video. Stay tuned. Thank you so much.